बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएम पंजाब ट्रैक्टर में आपको खुश आमदीद। तो दोस्तों, अभी आपको थ्रेशर चल रही है, सरसों निकाली जा रही है उसके ज़रिए। तो उसे ऑपरेट कर रहा है फीएट 480 एस पावर। तो चलें दोस्तों, आपको इसकी परफॉर्मेंस चेक करवाते हैं। कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा कि आपको इसकी परफॉर्मेंस कैसी लगी, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके।